हेलो एवरीवन, आज जो हम गिबॉन के वे की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। गिबॉन जो है एलियो इंटरनेशनल का इन हाउस ब्रांड है और अब हम इसकी देखेंगे क्वालिटी वाइज कैसी है, मिक्सबिलिटी चेक करेंगे कैसी है। ये गिबॉन का मसल वे है जिसमें आपको 24 ग्राम्स प्रोटीन मिलता है और इसमें 0 एडिड शुगर है और इसमें 11 ग्राम्स एसेंशियल अमाइनो एसिड्स एंड इसके अलावा इसमें 5.2 ग्राम्स की BCAAs भी पड़ता है और इसके ऊपर आपको एलियो इंटरनेशनल का टैग मिलेगा जिसका 6400 का आपका MRP है। तो चलिए इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। ऐसा कुछ इसकी प्रोटीन का टेक्सचर आपको कुछ ऐसा मिलेगा। इसमें जो स्कूप है आपको बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिया हुआ है कंपनी ने, तो इसका चेक करते हैं हम मिक्सबिलिटी कैसी है। मिक्स भी हो गया आराम से, टेस्ट देखते हैं। टेस्ट वाइज भी बहुत अच्छा है, कैफे फ्लेवर है और बिल्कुल कॉफ़ी जैसा इसका फ्लेवर है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और आगे जाके भी अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।